हे फ्रेंड्स, हाय एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। तो ट्रेंडिंग लाइफस्टाइल विद प्रिया में आप सभी का स्वागत है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो थैंक यू सो मच, आप लोगों ने इतना प्यार दिया है मेरे चैनल को। मेरे चैनल पे आते हो और अपना वैल्यूएबल टाइम देते हो, इसके लिए रियली रियली वेरी थैंक यू। एंड आई एम सो एक्साइटेड कि मेरे इतने सारे अच्छे फ्रेंड्स बने हैं अभी यूट्यूब पे, सबसे इंटरेक्शन होती है, मैं उनके चैनल पे जाती हूँ, तो इट्स रियली फन। थैंक यू सो मच गाइस, थैंक यू सो मच। इतना टाइम निकाल के आते हो, आप मेरी चैनल को देखते हो, मेरी वीडियोस देखते हो, मुझे वैल्यूएबल कमेंट्स देते हो, लाइक करते हो, तो इसके लिए लंबी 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 थैंक यू टू एवरीबॉडी। सो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ ये बारिश के मौसम का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सी रेसिपी। सो फ्रेंड्स, क्योंकि बारिश का मौसम चल रहा है और साथ ही साथ कोविड-19 भी चल रहा है, तो इसमें बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी सेहत का बहुत अच्छे से ध्यान दें। तो इसके लिए अपनी इम्यूनिटी को बना के रखना पड़ेगा। और इम्यूनिटी बनती है किस चीज़ से? सो इम्यूनिटी बनती है अच्छा खाने और पीने से। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ इम्यूनिटी बूस्टर चाय, काढ़ा या कहवा आप कह सकते हो। इसे आप रोज़ 2 बार पीजिए और आप एकदम इम्यूनिटी से भरपूर हो जाओगे। सो फ्रेंड्स, ये बहुत ही ईज़ी सी रेसिपी है, आप घर पे आराम से बना सकते हो। इसमें सिर्फ तुलसी पत्ता, अदरक, लौंग, सो हर्बल टी बहुत ही आसान होता है बनाने में। हमारे घर पे जो सामान होते हैं, इसकी जो मेन इंग्रेडिएंट्स है वो है पानी, हल्दी, तुलसी पत्ता और अदरक। तो आप सबको पता है कि हल्दी एक बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट एंड एंटीसेप्टिक का काम करता है। साथ ही साथ जो जिंजर होता है, अदरक, ये भी हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है। और तुलसी पत्ता के तो बहुत ही फ़ायदा होते हैं। तो फ्रेंड्स, बारिश हो चाहे आपकी ये कोविड-19 का जो सिचुएशन है, इसमें आप अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए रोज़ सुबह और शाम 1-1 कप ये चाय पीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि आप नए नए वीडियोस ज़रूर देख सको। सब्सक्राइब के जस्ट सामने बगल में एक बेल आइकन है, तो आप बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरे नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे। तो फ्रेंड्स, आप इंजॉय कीजिए मेरी ये वीडियो, और अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना। थैंक यू, बाय बाय। सर रेसिपी पे देख लेते हैं। इंग्रेडिएंट्स आपको लेना है ये तुलसी पत्ता, पेपर, लौंग, हल्दी, तुलसी पत्ता, गुड़ ऑप्शनल है, नींबू, और ये इन सारी चीज़ों के साथ साथ हमें लेना है अदरक। तो आइए चलिए बनाते हैं हम अपनी हर्बल टी। तो फ्रेंड्स, इस मॉनसून में ये पीजिए और अपनी सेहत को बिल्कुल स्वस्थ रखिए। तो फ्रेंड्स, हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है। यहाँ पे मैंने 2 कप पानी लिया है, और 2 कप पानी को आपको इतना खौलाना है कि वो 1 हो जाए। तो सारे इंग्रेडिएंट्स पहले पानी में डाल दें, और इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद हमें अपनी चाय को अच्छे से खौलाना है 5 से 7 मिनट के लिए। तो सारे इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद मैं यहाँ पे जैगरी यूज़ की हूँ, गुड़, आप देख सकते हो कि चाय में उबाल आनी शुरू हुई है। तो इसी तरह चाय में उबाल आते रहें, आप इसे चलाते रहें, पकाना है। यहाँ पे मैंने हल्दी घर की पिसी हुई यूज़ करी है, इसीलिए आपको कलर थोड़ा सा वेरिएंट लगेगा। तो अगर आपके घर पे पिसी हुई हल्दी है तो ये बहुत अच्छी बात है। तो फ्रेंड्स, हर्बल टी रोज़ हमें मॉनसून के टाइम पे और आजकल जो चल रहा है कोविड-19 की पैंडेमिक, उसमें पीना चाहिए। रोज़ 1 कप सुबह और 1 कप शाम में। अब इसमें हम ऐड करेंगे नींबू। गर्मा गर्म हर्बल टी तैयार हो गई है, इसे आप सर्व करें
और रोज़ सुबह और शाम एक-एक कप पिए और अपनी सेहत को बिल्कुल स्वस्थ रखें। सो चाय तैयार हो गई है, एन्जॉय! अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना भूलना मत और जो लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।